हेलो गाइस, आई एम बैक। सो आज मैं क्रेजी चैलेंज करने वाली हूँ, लाइक क्रेजी। सो मैं आज इतना बड़ा एक फ्रैंकी चैलेंज करने वाली हूँ। सो ये कम से कम 20 इंचेस का है एंड इसका ये छोटा वर्जन है। ये देखिए, आपको डिफरेंस पता चल रहा होगा ये कितना छोटा है, इसका एक्चुअल जो फ्रैंकी है। सो गाइज, आई एम क्रेजी। सो ये जो फ्रैंकी है ये मैंने बाहर से लाया है। मैंने स्पेशली भैया को बोला कि ये मतलब जैसे मैंने बोला उन्होंने वैसे बना के दिया। सो शाउट आउट टू देम, नॉन स्टॉप फ्रैंकी। एंड अगर इस फ्रैंकी की रेसिपी चाहिए तो मेरी मम्मी ने भी बनाया है, वो रेसिपी सेम होता है। ये छोटे वाले फ्रैंकी की रेसिपी मैं डाल दूंगी। सो गाइस, चलिए इसको खोल लेते हैं। खोलने के बाद मैं आपको पूरा दिखाती हूँ कि ये एक्चुअल में कितना बड़ा है, क्योंकि ये मेरे फ्रेम में भी नहीं आ रहा है। ओके गाइस, लेट्स स्टार्ट। इसको खोल लेते हैं। मुझे पता भी नहीं चल रहा है मैं कहाँ से खोलूं। मैडी तो आज गई। सो गाइस, मैं ट्राई करूंगी कि मैं कितनी जल्दी इसको खत्म कर पाऊँ, इसलिए मैंने टाइमर रखा है। देखो भैया ने कितने अच्छे से पैकिंग करके दिया। गाइस, इसको थोड़ा सा साइड कर देते। इट्स लुकिंग अमेजिंग। गाइज, आई होप मैं इसको फिनिश कर पाऊँ। ओके गाइज, लेट्स स्टार्ट। अभी तक आधा भी खत्म नहीं कर पाई हूँ मैं।
गाइस ये कम से कम 5 इंच का बच गया है, मैंने 15 इंच ख़त्म कर दिया। इन 7 मिनट्स। और भी मैं खा नहीं पा रही हूँ क्योंकि इतना ज़्यादा हो गया ये। सो गाइज आई एम सॉरी। सो गाइज ये चैलेंज करने में बहुत मज़ा आया। लाइक ये बहुत ज़्यादा यमी था। देख के ही आप लोगों को लग रहा होगा, मेरे तो पसीने छूट रहे हैं खा के इतना ज़्यादा। सो गाइज आई एंजॉयड अ लॉट। अगर आपको ऐसे क्रेजी चैलेंजेस देखने हैं मेरे से तो प्लीज़ कमेंट करना। अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना, मैंने बहुत मेहनत की है। ओके गाइज, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, बाय।